तो क्रिएटर्स आपको कुछ ऐसे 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 या फिर ऐसे साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री डाउनलोड करने अपने यूट्यूब वीडियोस में डालने के लिए, तो इसके लिए एक बेस्ट वेबसाइट है जो कि मैं खुद भी पर्सनली यूज करता हूं। एंड इसके ऊपर में A to Z साउंड इफेक्ट्स मिलने वाले। जस्ट आपको इस वेबसाइट के अंदर में जाना है एंड उस साउंड इफेक्ट का नाम डालना है, सर्च कीजिए, ढेर सारे साउंड इफेक्ट्स आने वाले, उसे डाउनलोड कीजिए, अपने वीडियोस के अंदर में यूज कीजिए। इससे आपकी जो वीडियो की क्वालिटी हो काफी ज्यादा इंप्रूव होने वाले, आपके वीडियो को 4 चांद लगने वाले। एंड जब आपका वीडियो अच्छा होगा तो आपके जो सब्सक्राइबर्स वगैरह मिलने वाले, आपका वीडियो वायरल जाने वाला है। इस वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी, वहां से इसे चेकआउट कर सकते हो। ऐसे मोर वीडियोस के लिए चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कीजिए।